ये दुबला पतला ऊंट और उसका मालिक शहर घूमने आते हैं। शहर में कुछ लोग ऊंट की हालत देखकर हंसी उड़ाते हैं। मालिक उदास होकर उसे लेकर रेगिस्तान की तरफ चला जाता है। वहां वह ऊंट को पौष्टिक खाना खिलाता है और खुद भी खजूर और मेवे खाता है। धीरे धीरे दोनों की सेहत सुधरने लगती है। फिर वे वापस शहर आते हैं। लोग उन्हें देखकर दंग रह जाते हैं। अरे, आपने अभी तक इस मेहनती मालिक को लायक नहीं किया।